पापा पापा 1 रुपए दे दो, मैं चॉकलेट खाऊंगी। ठीक है बेटा, मैं देता हूँ। ये ले। आंटी आंटी 1 चॉकलेट दे दो। ये लो। ए क्षमा, हमें भी खिलाना चॉकलेट। आज नहीं, कल खिलाऊंगी। पापा वो देखो। मैं उठ गई। ले दूध पी ले। नहा ली। लो दूध पी लो। खेलने जा रही हूँ। ले दूध पी ले। मैं आ गई। ले दूध पी ले। ट्यूशन जा रही हूँ। लो दूध पी लो। सो रही हूँ। ले दूध पी ले। मुझे दूध के भगोने में बिठा दो। मैं तो इससे ब्रश करूंगा। और मैं इससे ब्रश करूंगी। और मैं इससे ब्रश नहीं, ठीक है, तो मैं इसी से ब्रश कर लेती हूँ। देखो हमारा इससे ब्रश करेगी। दे दो कुछ खाने का दे दो। पैर छोड़, भिखारी कहीं का। नहीं पापा नहीं। टकली टकली, कितने सुंदर बाल हैं। भूख लगी है। आपके लिए। खाली है। सारा सब्जी आ गया, चलो आ जाओ फ्रिज में। अच्छा ठीक है। ओए आलू, तुम क्यों आ रहा है? जाओ अपना। मम्मी मेरा सर दर्द हो रहा है। और देख फोन। मम्मी थक गया। और देख फोन। मम्मी लाइट चले गई। और देख फोन। मम्मी मेरे पेट में दर्द हो रहा है। और देख फोन। मम्मी मेरे हाथ में दर्द हो रहा है। और देख फोन। मम्मी मुझे कम से दिखाई दे रहा है। और देख फोन। आलू ले लो, आलू। आंटी मुझे 100 के आलू दो ना। अरे आंटी आप सो क्यों रही हो? अबे तूने तो बोला है 100 के आलू देने के लिए। हाँ? इसीलिए। मम्मी मैं नई क्लास में होगी, अब मेरे लिए नया स्कूल बैग ले आओ ना। ये रहा, थोड़ा सा मेला ही तो हुआ है, मैं इसको दो दूंगी, नया हो जाएगा। ठीक है। मम्मी नई ज्योमेट्री बॉक्स ला दो। ये है तो सही, टूटी थोड़ी है तान्या, यही काम आ जाएगी। ठीक है। तो वाटर बोतल तो दिला दो मम्मी। वाटर बोतल तान्या ये है तो बेटा, ये टूटी थोड़ी हुई है, यही काम आ जाएगी। ठीक है तान्या, चल तेरे लिए नई किताबें लेने चलते हैं। मम्मी नई किताबों की क्या जरूरत है, ये है तो पिछले साल की, यही पढ़ लूंगी। अरे विराज कहाँ जा रहे हो चावल लेकर? अरे ये विराज क्या कर रहा है? आओ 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 आओ। क्या विराज ने सही किया? ये लो हमारा इंजेक्शन। मैं इंजेक्शन नहीं लाऊंगी। अरे इसमें सुई नहीं है। सुई नहीं है। वाह। पापा चलो मैं तुम्हें मैंगो जूस पिलाता हूँ। कैसे? ये देखो। पापा ये लो। ये कैसे किया? मुझे भी जूस पीना है। पापा वो देखो हमारी ट्रेन आ गई, जल्दी चलो नहीं तो छूट जाएगा। छूटेगा कैसे? पापा का स्पीड तो देखो। मान गए ना पापा का स्पीड? हाँ मेरे पापा हीरो हैं।